Assalamualaikum friends, I am Muhammad Naeem and welcome to my YouTube channel। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही की बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियोज़ की अपडेट आप तक पहुँचती रहे। आज हम जिस टॉपिक पर डिस्कस करने जा रहे हैं वो है हाई DC इन्वर्टर AC एरर कोड F28। ये एरर कोड है सिंक्रोनिज़म डिटेक्शन एरर। अगर ये एरर आपके हाई DC इन्वर्टर AC में आ रहा है तो इसका मतलब है आपके जो कंप्रेसर में मोटर होती है उसमें जो रोटर घूमता है उसकी जो पोजीशन है वो सही नहीं रही, जिसकी वजह से ये एरर आ रहा है। तो इस एरर में आपका जो माल फंक्शन हो सकता है वो आपकी जो कंप्रेसर डैमेज हो सकता है, आपके जो PCB होती है पावर मॉड्यूल वो फॉल्टी हो सकता है, और आपने जो वायरिंग की होगी कंप्रेसर की UVW वो आपने इनकरेक्ट कर दी होंगी या लूज़ कनेक्शन होंगे। तो इस एरर को रिमूव करने के में सबसे पहले आप अपने AC को ऑफ़ करें। ऑफ़ करने के बाद 3 मिनट बाद आपने दोबारा उसको ऑन करना है। उसको ऑन करिए 3 मिनट बाद जब हमारी रिले CP छोड़ती है तो 3 मिनट बाद आपने देखना है कि कंप्रेसर स्टार्ट हुआ है। अगर कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हुआ तो चेक करें कंप्रेसर की को जो वायरिंग है UVW वो आपने इनकरेक्ट तो नहीं वायर किया, उसको U की जगह V और W की जगह U तो नहीं कनेक्ट किया, या पुअर कनेक्शन तो नहीं है। ये दोनों आप चेक कर लें। अगर नहीं है तो आपका जो कंप्रेसर है वो फॉल्टी हो सकता है। तो इन्वर्टर कंप्रेसर चेकिंग पर वीडियो मैंने ऑलरेडी बना चुका हूँ, आप चेक कर लीजिएगा। तीनों की रेजिस्टेंस सेम होनी चाहिए और ग्राउंड नहीं होना चाहिए, बॉडी के साथ इसकी जो तीनों टर्मिनल्स की ग्राउंडिंग नहीं होनी चाहिए। इसके बरक्स अगर हमारा कंप्रेसर चल रहा है, थोड़ी देर चलने के बाद जो है ना वही वो एरर शो कर रहा है, तो आपने जो है ना वो पावर मॉड्यूल चेंज करना है। अगर पावर मॉड्यूल चेंज किया, पावर मॉड्यूल चेंज करने के बरक्स भी ये एरर शो हो रहा है तो आपने कंप्रेसर भी चेंज कर देना है साथ ही। पावर मॉड्यूल और कंप्रेसर दोनों चेंज करेंगे तो इस तरह हमारा जो एरर है वो रिमूव हो जाएगा। सबसे पहले हम यूनिट को ऑफ़ करेंगे। अगर एरर आ रहा है तो ऑफ़ करने के 2 मिनट बाद दोबारा ऑन करेंगे। यूनिट को ऑन करने के बाद अगर 2-3 मिनट बाद आप चेक करें कि अगर कंप्रेसर हमारा ऑन हो रहा है। अगर कंप्रेसर हमारा ऑन नहीं हो रहा तो आप इस कंप्रेसर की जो है वायरिंग चेक कर लें, वो आपने रंग तो नहीं कनेक्ट कर दी। और दूसरा इसके वायरिंग कनेक्शन देख लें वो कहीं वायरिंग लूज़ तो नहीं है। इसके बरक्स अगर आपने आपका यूनिट को ऑन किया और 2-3 मिनट बाद कंप्रेसर ऑन हो रहा है, कंप्रेसर ऑन होते ही हमारे जो यूनिट पर F28 का एरर आ रहा है, तो आपने जो है इसका पावर मॉड्यूल है वो रिप्लेस कर देना है। पावर मॉड्यूल रिप्लेस करने के बाद भी अगर हमारा एरर जो है वो रिमूव नहीं हुआ तो आपने इसका कंप्रेसर जो है वो भी आपने रिप्लेस करना है। कंप्रेसर जो है वो न्यू लगाना है, तो ये फॉल्ट जो है ना वो रिमूव हो जाएगा। तो कंप्रेसर चेक करने की वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ, क्योंकि कंप्रेसर में इसके इन्वर्टर कंप्रेसर की रेजिस्टेंस सेम होनी चाहिए और दूसरा है बॉडी के साथ ही इसके तीनों टर्मिनल्स की रेजिस्टेंस नहीं आनी चाहिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा।